कौन सा नशा करता है, अरे चुप रे चुप छमिया, नशा तो दुनिया करती है रे। अरे वो सामा ई डीजे वाला कौन सा नशा करता है? सरदार ई सार गांजा फूका था और कभाव हाउली पा जाई के ठर्राऊ पिया था। ये तो बहुत गंदा नशा करता है रे, बहुत गंदा। बंद हो जाएगा इसका दम। देख बेटवा देख, डीजे हैप्पी आए हैं। अरे का बेटवा, हम तो सोचे रहे कि हमार बेटवा हीरो है, लेकिन तू तो जीरो निकलिया चूतिया सारे। हमरे आगे 2 मिनट नहीं टिक पाया बेटवा। सारे हम तुहार बाप ही बाप, नाम याद रखे बेटवा। हम है हैप्पी डीजे। कसबे डपोर सारे, जब तोहरे बजावे का सहूर नहीं बा तो काहे मगनी का सामान लाद ले है यहाँ। और वही हाल बा अरे हरी के टटिया गुजराती ताला। अब भाग जा सारे, काहे आपन मुंह करावता काला। देख बेटवा देख, डीजे हैप्पी आए हैं। सारे लाइन में हम तुहार बाप ही बाप, और बाप के नाते हमारी यही नसीहत यह कि तू घोड़ी हाँका, डीजे बजाऊ तोहरे बस का नहीं बा। दांत कंजर सारे। हम है हैप्पी डीजे। मेरे पीछे सारा जमाना, और इस जमाने में तू अकेला है, और जिसके दम पे तू उछलता है वो मेरा चेला है। और बेटा तू दिल छोटा ना कर, क्योंकि मैंने तुझे पहली बार